وأدعاني محمد. فاتحة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما بقية الله ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله من يومنا هذا إلى لقاء الله أما بعد فقد قال الله فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد پر. درخواست ہے سورہ فاتحہ کی برائے ایصال ثواب جناب سید حیدر عباس صاحب مرحوم ابن سید علمدار حسین صاحب اپنے مرحومین کے لیے اور ان مرحومین کے لیے جن کا نام یہاں پر لکھا ہوا ہے جن کے اہل خانہ نے معصوم کی ترقی میں دام درم قدم سخن حصہ لیا ہے ان سب کے لیے ایک سورہ فاتحہ کی درخواست. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد. درخواست ہے آپ حسب حضرات سے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں کہ جو کچھ ہمارے بھائی نے یہاں کہا ہے میں اس پر یقین نہ کروں, میں خود اسے اپنے لیے اسے باور نہ کروں. جس دن یہ باور ہو جائے گا وہیں سے تنزلی کا شکار انسان ہونے لگتا ہے. علم کا پہاڑ ہونا بہت بڑی بات ہے, اگر میں ذرہ علم ہو جاؤں تو یہی میرے لیے کافی ہے. بہرحال یہ خدا کا کرم ہے کہ بہت ساری خوبیاں جو ہم میں پائی نہیں جاتی ہیں لوگ ہمیں اس سے جو ہے متصف کر دیتے ہیں. تو آپ کو میل کو جملہ ہے نا, کم من ثناء جمیل لست اہلا له نشرتا. لطف خدا ہے, بہت ساری خوبیاں جو انسان میں موجود نہیں ہوتی ہیں خدایا تو نے وہ خوبیاں ہمارے سلسلے میں لوگوں کے ذہنوں میں ڈال دی. بہرحال آپ لوگوں کا حسن ظن ہے, نہ میں علم کا پہاڑ ہوں نہ میں علم کا سمندر ہوں, ایک اتنا مکتب اہل بیت کا طالب علم ہوں. جو کچھ اہل بیت سے سیکھا وہ آپ کے سامنے سادے لفظوں میں پیش کر دیتا ہوں. نہ علم کا دعویٰ ہے نہ خطابت کا دعویٰ ہے. عزیزو, کل کے مجلس میں یہ عرض کیا تھا کہ کربلا میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اختیاری طور پر آئے تھے. جانتے تھے, سب چیز سے واقف تھے کیا ہونے والا ہے, اتفاقی طور پر پہنچ نہیں گئے تھے. اور جب انسان کوئی شعور اور اختیار کے ساتھ کوئی کام انجام دیتا ہے تو ہر صاحب عقل و خرد کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے. کبھی کسی عمل کا ایک مقصد ہوتا ہے, کبھی بہت سارے جو ہے مقاصد ہوتے ہیں.
तहरीक इनकलाब करबला भी इस अम्र से जो है मुस्तस्ना नहीं है, उसका भी मकसद है, मकसद नहीं ये जो है मकासिद हैं। और बहमदिल्ला उन मकासिद को खुद सरकार सैयदो शहदा ने बयान कर दिया है, हमें अंदाजा लगाने की जरूरत नहीं है, हमें तखमीना लगाने की जरूरत नहीं, शायद ये रहा होगा, शायद ये रहा होगा। तारीख करबला बोलती हुई तारीख है, गूंगी तारीख नहीं है। कल अर्ज किया था कि 7-8 मकासिद की तरह इशारा किया था कि इस्लाह उम्मत एक मकसद है, अमर बिल मारूफ दूसरा मकसद है, इह्याए सुन्नत नबवी तीसरा मकसद है, इनकार बैत चौथा मकसद है, अमर बिल मारूफ व नहि अल मुनकर तआवुन अल बिर व तक्वा व अदम तआवुन बर इस्म उद्वान, एक मकसद लोगों को जहालत से बाहर निकालना है, क्योंकि अंबिया के मकासिद में एक मकसद है ना, लितुखरज अन्नास मिन अज़्ज़ुलुमात इलन नूर, सबसे बड़ी तारीकी जो है वो जहालत है। चुनांचे इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये जो है ज़ियारत अरबईन में चहलुम के दिन के लिए सबसे अहम अमल जो चहलुम के दिन का है वो ज़ियारत अरबईन का पढ़ना है। मुतअस्सिफाना बहुत सारे लोग इससे गाफिल हैं, चहलुम के दिन सब कुछ करते हैं लेकिन जो चहलुम के दिन का सबसे अहम अमल है उससे गाफिल हो जाते हैं, वह है ज़ियारत अरबईन जो 11वें इमाम से मंसूब है। 11वें इमाम ने मोमिन की जो अलामतें 5 बयान की हैं उनमें से एक ज़ियारत अरबईन का पढ़ना, दाहिने हाथ में अंगूठी पहनना, 51 रकात नमाज शब रोज में पढ़ना, ये जो है बिस्मिल्लाह को जो है बुलंद आवाज से कहना, खाक पर सजदा करना, ये सारे सिफात मोमिन के बयान किए हैं अलामात मोमिन, उसमें एक है ज़ियारत अरबईन। ज़ियारत अरबईन में एक जुमला है खुदा को खिताब करके, वबदला मुहजतहु फीक लियस्तनक़िज़ा इबादक मिनल जहाला वहैरते ज़लाला, हुसैन ने खूने जिगर पेश किया है, अपना खूने जिगर हुसैन ने पेश कर दिया काहे के लिए, तेरे बंदों को तेरी राह में खूने जिगर पेश किया ताकि तेरे बंदों को जहालत की तारीकी से बाहर निकालते, वहैरत ज़लाला गुमराही की जो सरगर्दानी थी, हैरानी और परेशानी थी, उससे उनको बाहर निकाल दें। अब कोई सरगर्दा नहीं रहेगा कि हकीकी इस्लाम क्या है, यजीद वाला इस्लाम असली है, वो वाला इस्लाम असली है नहीं। हुसैन ने यह कुर्बानी दे करके लोगों को जहालत से बाहर निकाल, एक मकसद अब अब्दुल्लाह है इह्याए दीन, दीन मिट रहा था, दीन खत्म हो रहा था, फना हो रहा था दीन। बहुत से लोग कहते हैं ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि अभी रसूल के इंतकाल को जो है 50 साल ही हुए थे, 50 साल में इतना जमाना बदल जाएगा। सन 11 हिजरी में पैगंबर का इंतकाल हुआ है और सन 61 हिजरी का यह वाकया है, 50 साल में पैगंबर ने लाखों जानेसार मुसलमान छोड़े थे, ये कैसे मुमकिन है, ये कैसे हो सकता है कि आप कहते हैं कि इमाम हुसैन दीन बचाने के लिए गए थे, दीन खतरे में पड़ चुका था। मुश्किल ये है कि उनको ये पता नहीं कि रसूल छोड़ के क्या गए थे, ये पता नहीं है। मैं कोई तारीख नहीं पढ़ूंगा, मैं कुरान पढ़ूंगा। तो तारीख में तो बहस हो सकती है, रावी ने सही कहा गलत कहा, हदीसों में भी गुफ्तगु हो जाती है, लेकिन कुरान पे तो कोई गुफ्तगु नहीं ना है। अगरचे हदीसें पेश कर दी जाती हैं, क्या हजरत के जमाने में जितने मुसलमान थे सब बराबर थे, हदीस है, हदीस जो है वो पेश की जाती है, सहाबे का नजूम बे अय्यहिम इख्तदैतुम, कितने भी हमारे साथ हैं सहाबी वो कौन जो पैगंबर के हमराह थे उस जमाने में, सब सहाबी हैं, ये सब के सब ये जो है सितारों के मानंद हैं, जिसकी भी पैरवी कर लो हिदायत पा जाओगे। हदीस पेश की जाती है,
हमें हदीस से इनकार भी नहीं है, हम हदीसों के कायल हैं, हदीसों के मुनकर नहीं है। क्योंकि अगर हदीसों का इनकार कर देंगे, अब इस हदीस की बात नहीं कर रहा हूं, कुल्लन हदीस की बात कर रहा हूं, अगर हदीसों का इनकार कर देंगे तो इस्लाम समझा नहीं जा सकता। क्योंकि कुरान मजीद में सिर्फ कुल्लियात हैं, जुजियात नहीं है। अगर हदीसों का इनकार कर देंगे कि हम सिर्फ कुरान को मानेंगे, हदीसों को नहीं मानते हैं, बाद अफराद इस बात के कायल हैं, हदीसों को नहीं मानते हम। अगर हदीसों का इनकार कर देंगे दो रकात नमाज भी नहीं पढ़ सकते। इसलिए कि कुरान मजीद में नमाज का कहीं हुक्म नहीं है। ताज्जुब से सुन रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं, ये जो नमाज पढ़ते हैं हम, इसका हुक्म नहीं है। कहा है क्यों नहीं, अकीमुस्सलात, अकीमुस्सलात या ये जो है युकीमून अस्सलात मुख्तलिफ लफ्जों में है, मगर वहां सलात का माना नमाज तो नहीं है। कायम करो, क्या कायम करो, नमाज कायम करो, ये कहां कुरान में है। सलात कायम करो, सलात का माना क्या है, लुगत में उठा के देखेंगे सलात का माना है दुआ। अकीम सलात, दुआ कायम करो। अभी भाई ने हमारे जो है सुस्खाने के बाद दुआ कर दी, नमाज कायम हो गई। मैं मजलिस के बाद दुआ कराता हूं, ये जो है नमाज कायम हो गई। अकीम सलात तो है, लेकिन सलात की जो कैफियत है कि नियत करो, तकबीर कहो, हम्द पढ़ो, सूरा पढ़ो, रुकू में जाओ, जिक्र कहो, सजदे में जाओ, दो सजदे करो, मगरिब की तीन रकात, ईशा की चार रकात, जोहर की चार रकात, असर की चार रकात, सुबह की दो रकात, कहां है कुरान में, कहीं है कुरान में ना। ये तरतीब है, ये चीजें पढ़ो, ना अरकान नमाज है कुरान में, ना अज्जाए नमाज है कुरान में, ना शरायत नमाज है कुरान में। रोजे का हुक्म कहां है कुरान में। कुरान मजीद ने इतना तो कह दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, तुम पर सियाम वाजिब किया गया है। सियाम किसे कहते हैं, अरबी ज़बान में सियाम का माना है अपने को रोके रखना, कफ़ुन नफ्स, किस चीज से रोके रखें, झगड़ा करने से रोकें, जॉब करने से रोकें, घर जाने से रोकें, ये तो नहीं है। सुबह से शाम तक वो तमाम चीजें जिससे हम रोकते हैं अपने को, ये तो कुरान में नहीं लिखा हुआ है। बहुत से वक्त खाने पीने का तस्करा आ गया, लेकिन पूरी तरतीब के साथ कुरान मजीद में मौजूद नहीं है। हज का तस्करा कहां है कुरान में। इतनी अहम इबादत हज है कि अगर किसी पर हज वाजिब हो गया, हज न कर और वो हज न करे, उसकी मौत आ जाए तो कहा जाता है मौत इन शेता यहूदियन व इन शेता नसरानिया। हज वाजिब अगर हो गया और हज न किया तो मौत इस्लाम की मौत नहीं होगी, या यहूदियत की मौत है या ईसाइयत की मौत है। हज कहां है कुरान में, है वो आयत है ना, लिल्लाह अला नास हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला। हमने कहा आयत तो मैंने भी पढ़ी है, मगर हज का माना क्या है, हज का माना क्या। अरबी जबान में हज कहते हैं घर, हज कहते हैं इरादे को। लिल्लाह अला नास हज्जुल बैत, लोगों पर फर्ज है कि घर का इरादा करें। किसके घर का, ऑफिस से अपने घर का इरादा कर लिया, मजलिस से निकले अपने घर का इरादा करके निकले, हज हो गया। कि जितनी भी इबादतें हैं, अगर हदीसों का सहारा न मिलेगा तो कुछ भी कुरान से साबित नहीं कर सकते। लिहाजा हदीसों के मोहताज तो हम हैं, बगैर हदीसों के नमाज साबित न होगी। अकीमुस्सलात कुरान में आया, सलात को कायम करो। सलात कैसे कायम करें, पैगंबर ने कहा सल्लू कमा राए तुमुनी, जैसे मैं सलात कायम कर रहा हूं वैसे कायम करो। तो हमने नमाज समझ लिया, हमने रोजा हमने समझा, किससे समझा, पैगंबर की तशरीह से समझा, उनकी हदीसों से समझा, नमाज को हमने उनकी हदीसों से समझा। लेकिन हदीसों का जो आलम है, हदीसें ने पैगंबर ने ये कहा, पैगंबर ने हमसे तो नहीं कहा, बीच में कितने वास्ते हैं। क्या इम्कान है कि झूठी हदीसें गढ़ दी जाएं। हां, खुद पैगंबर ने फरमाया कि इम्कान है। जब आखिरी खुतबा दे रहे थे, आखिरी ये जो है हज के मौके पर मीना में, वहां पर कह दिया था कसूरत अलैयल कदाबा, हमारी तरफ झूठी निस्बतें बहुत दी जा रही हैं,
या हमारी तरफ झूठी निस्बतें बहुत दी जाएंगी, दोनों माना हो सकता है। बहुत दी जा रही हैं यानी पैगंबर के जमाने ही से सिलसिला शुरू हो गया था, या बहुत दी जाएंगी पैगंबर की रहलत के बाद ही अमल अंजाम पर जो भी रहा हो। तो या रसूलुल्लाह क्या करें, झूठी निस्बतें आपकी तरफ दी जाएंगी या दी जा रही हैं, तो हमारी जिम्मेदारी क्या है? आपकी हदीस के बगैर तो हमारा काम चल सकता ही नहीं, फिर करें क्या? कैसे पता चले कौन सच्ची हदीस है कौन झूठी हदीस है? पैगंबर ने कसौटी दे दी, एक कसौटी दे दी। जब भी हमारी तरफ मंसूब कोई कौल सुनो उसे किताब खुदा के सामने लाओ, अगर वो हदीस किताब खुदा से टकरा जाए तो समझ लेना कि हदीस झूठी है, उसे दीवार पे दे मारो। लेकिन अगर किताब खुदा से न टकराए तो हमारी हदीस है, वो हमारा कौल है। एक सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हुजूर ने लाखों की तादाद में जानिसार मुसलमान छोड़े थे, कैसे हो सकता है कि 50 साल में हालात इतने बदल जाएं कि हुसैन इब्ने अली को अपनी जान कुर्बान करनी पड़े? नहीं, ये गलत है, ऐसा कुछ नहीं था, दीन उन खतरे में नहीं था। अब सवाल ये है कि वाकयन हुजूर ने इतने जानिसार छोड़े थे? हाँ, वो हदीस कह रही है, उस हदीस को जरा कुरान से मिला लें। हदीस को कुरान वो है जिसे शिया सुन्नी सब मानते हैं, मुत्तहिद। अगर किसी नुक्ते पर इत्तेहाद हो सकता है आलम इस्लाम में तो वो जो है वो कुरान मजीद है। सब मुतकिद अल्लाह की किताब, कोई तब्दीली नहीं, कोई तहरीफ नहीं, कोई कमी नहीं, कोई इजाफा नहीं, सब इसका अकीदा रखते हैं, सब मुतकिद। हम जब कुरान मजीद को देखते हैं तो कुरान हमें यह बताता है कि असर पैगंबर में सब ये कैसे नहीं थे। चार तरह के मुसलमान थे, चार तरह के मुसलमान थे असर पर। मुसलमान सब थे, मुसलमान होने में इनकार नहीं, मुसलमान थे। अभी मैं इंशाल्लाह आगे के तकरीरों में अर्ज करूंगा कि मुमकिन है इंसान ये जो है मुसलमान भी हो और बेदीन भी हो। दीन अलग है, इस्लाम अलग है, दीन अलग है, इस्लाम अलग है। इमाम हुसैन ने कहा था जब ये जो है जेरे खंजर थे मामी हुसैन और खैमों पर हमला होने जा रहा था, कहा था इन लम यकुन लकुम दीनुन फकूनु अहरारन फी दुनियाकुम। अगर तुम्हारे पास दीन नहीं है, दीन नहीं है तो ये जो है नमाजें पढ़ते हैं, यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, हाँ यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कह सकते हैं। मुमकिन इंसान नमाज भी पढ़ता हो, रोजा भी रखता हो, हज पे जाता हो, मगर दीन ना हो उसके पास। अब दीन की तारीफ करूंगा अगली मजलिसों में तो मालूम होगा कि दीन क्या है और ये जो है इस्लाम क्या है, ये जो है मुसलमान किसे कहते हैं और दीदार किसे कहते हैं, फर्क है दोनों में। कुरान मजीद कहता है कि पैगंबर के जमाने में जो इस्लाम का दावा रखते थे, ये जो है जो इस्लाम का दावा रखते थे मुसलमान जिन्हें कहा जाता था, वो सारे के सारे बराबर नहीं है। आप ये कहते सब बराबर है, नहीं, दावा कुरान है। कुछ वो थे चार किस्म के जो है मुसलमान थे, वमिन अन्नास मन यश्री नफ्सहु इब्तिगा मरज़ातिल्लाह। कुछ ऐसे मुसलमान थे जो जी जान से इस्लाम जिन्होंने कबूल कर लिया था, जिनके दिल की गहराइयों में इस्लाम दाखिल है, वो इस्लाम की खातिर हर तरह की कुर्बानी देने को तैयार, अपनी जान कुर्बान कर देंगे मगर अल्लाह की मंशा के खिलाफ कोई काम ना करेंगे, जिनका ये जो है बेहतरीन नमूना मौलाए कायनात हजरत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ये एक ग्रुप है वमिन अन्नास। दूसरा ग्रुप वमिन अन्नास मैं यकूलो आमन्ना बिल्लाह वल यौमिल आखिर वमा हुम बिमुमिनीन। पैगंबर के हमरा रहने वालों की बात हो रही है, आज के जमाने की बात नहीं हो रही है। वमिन अन्नास पैगंबर ही के जमाने में कुछ लोग वो हैं जो इस्लाम लाने का दावा करते हैं। मैं यकूल आमन्ना बिल्लाह वल यौमिल आखिर, हम ईमान अल्लाह पे लाए और कयामत पे लाए, वमा हुम बिमुमिनीन, झूठे हैं, ये ईमान नहीं लाए, झूठ बोल रहे हैं। ये कौन लोग झूठ बोल रहे हैं?
जो पैगंबर के हमराह है, पैगंबर के जमाने की बात हो रही है, आज की बात नहीं हो रही है कि ये जो है शिकागो में रहने वाले कुछ लोग ऐसे हैं जो दावा करते हैं। अगर आज भी हैं ये सारे चारों गुरु आज भी हैं, लेकिन गुफ्तगु असरे पैगंबर की हो रही है। وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ وَمِنَ النَّاسِ، اسی یہ جو ہے دوسرے گروپ کی طرف کہ اصلا ایمان کبھی لائے ہی نہیں تھے، جھوٹ بولتے تھے، بظاہر انہوں نے ایمان کو قبول کر لیا تھا، بظاہر یہ ایمان کا دعویٰ کرتے تھے قبول کرنے کو۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ اذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل واذا قيل له اتق الله اخذته العزه بالعصم فحسبه جهنم ولبئس المهاد۔ یہ آیت اور واضح کلیئر ہے کہ پیغمبری کے زمانے کی بات ہے۔ میرے حبیب، بعض لوگ وہ ہیں کہ دنیا میں وہ آپ کے پاس آ کے اتنی چکنی چپڑی باتیں کرتے ہیں، ہم تو آپ کے جانسار ہیں، ہماری جانیں آپ پر قربان ہیں، جہاں آپ کا پسینہ بہے گا وہاں میرا خون بہے گا، یہ دعویٰ کرتے ہیں، اور ان کی چکنی چپڑی باتیں دیکھ کے آپ کو بھی تعجب ہونے لگتا ہے، ماشاءاللہ کتنے اچھے اچھے جانسار ہمارے پاس ہیں، اور اتنے یہ ڈھیٹ ہیں، اتنے یہ بے شرم ہیں کہ دل میں تو ان کے بغض چھپا ہوا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں اللہ شاہد ہے کہ ہم کتنی آپ سے محبت کرتے ہیں۔ وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِ، جو ان کے کہتے ہیں ہم اللہ شاہد ہے کہ ہم کتنی آپ سے محبت کرتے ہیں، ہمارے دل میں کتنی آپ کی محبت ہے۔ پیغمبر وہ ہوا علد الخصام، یہ آپ کے بدترین دشمن ہیں۔ یہ کب کی بات ہے؟ آج کی بات ہے؟ آج کی بات نہیں ہے۔ اذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها، ان کی حقیقت یہ ہے، ان کا عالم یہ ہے کہ جب انہیں اقتدار مل جائے گا تو یہ زمین میں فتنہ و فساد پھیلانے کی کوشش کریں گے۔ وَيُهْلِكُ النَّسْلَ وَالْحَرْثَ، وَيُهْلِكُ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ، یہ کھیتیوں کو بھی تباہ کر دیں گے، انسانوں کو بھی تباہ کر دیں گے، نسل کی نسل یہ جو ہے مٹا دیں گے۔ یہ اتنے بڑے کافر ہیں، اتنے بڑے کافر ہیں، اتنا عناد انہیں ہے۔ اذا قیل لہ اتق اللہ، جب ان سے کوئی نصیحت کرتا ہے کہ اللہ سے ڈرو، اتنا ظلم مت کرو، اتنی زیادتی نہ کرو، اخذته العزۃ بالاسم والعدوان، تو یہ تعصب، ضد، ہٹ دھرمی انہیں اور بھی گناہ کی طرف لے جاتی ہے، انہیں اور بھی گناہ کی طرف لے جاتی ہے۔ اب پیغمبر فحسبہ جہنم، اس کا ٹھکانہ تو جہنمی ہے۔ کس کا ٹھکانا جہنم ہے؟ کس کا ٹھکانا جہنم ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے فَحَسْبُهُ جَهَنَّمْ وَلَبِئْسَ الْمِحَادِ، ان کا بدترین ٹھکانا ہے۔ سورہ یہ جو ہے منافقون پورے کا پورا نازل ہوا نہیں ہوا؟ وَإِذَا جَاءَكَ الْمُنَافِقُونَ قَالُوا نَشْهَدُ إِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّكَ لَرَسُولُهُ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَكَاذِبُونَ۔ یہ کہاں تھے لوگ؟ وہیں پہ تو تھے نا، ٹیلی فون کر کے پیغمبر سے نہیں کہتے تھے ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول؟ اذا جا اکا، جب آپ کے پاس آتے ہیں، اذا جا اکا، جب آپ کے پاس آتے ہیں منافقون اور آ کے کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول، اللہ بھی جانتا ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں، بات تو سچی ہے مگر یہ نہیں مانتے۔ واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، اللہ گواہی دیتا ہے کہ منافقین جھوٹ بولتے ہیں۔ تو دو طرح کے مسلمان ہوئے ابھی تک، ایک وہ گروہ جو دل سے مسلمان، پکے مسلمان، سچے مسلمان، جانسار رسول، واقعاً جہاں پسینہ بہنے کا امکان ہے رسول کے، وہاں اپنا خون بہانے کو تیار ہے۔ رسول کی جان بچ جائے ہمارا کیا ہوگا؟ مولا نے پوچھا تھا اس کے بارے میں، رسول کی جان بچ جائے، حقیقی جانسار، سچے جانسار۔ تیسرا گروہ ان لوگوں کا ہے جو اسلام تو لائے ہیں، واقعی مسلمان ہو گئے ہیں، ایسا نہیں کہ دل میں کفر اور زبان پر ایمان ہے، نہیں نہیں دل میں کچھ نہیں ہے، کہ دل میں کچھ ہے ہی نہیں ہے، نہ کفر ہے نہ ایمان ہے، یہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں مگر کنڈیشنل عبادت کرتے ہیں۔ اللہ کی عبادت یہ کرتے ہیں، کنڈیشنل عبادت کرتے ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْف،
कुछ लोग वो हैं जो अल्लाह की इबादत करते किस जमाने के, उसी जमाने की बात हो रही है। आपके इर्द गिर्द जो पैगंबर हैं आपके अतराफ में, उनमें से कुछ वो हैं याबुदुल्लाह अला हर्फ इन असाबहु खैरुन इत्मान्ना बे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहा कहने के बाद फसल बड़ी अच्छी हुई इस साल फसल अच्छी हुई, उनकी ऊंटनियों ने खूब बच्चे दिए, भेड़ बकरियों में खूब इजाफा हो गया। वाह वाह क्या इस्लाम है, क्या दीन है, क्या दीन है। होते हैं ना आज भी हमारे यहां बहुत से लोग, मैं जिसमें तबर्रुक बांटा था कारोबार में फायदा हो गया, भाई अगले साल जरूर बांटेंगे। खुम्स निकाला था, नहीं भाई खुम्स बड़ी अच्छी चीज है, कारोबार में फायदा बहुत होता है। हुक्म खुदा की बात नहीं है कि खुदा का हुक्म है खुम्स दो। इन असाबहु खैरुन इत्मान्ना बे वइन असाबतहु फितनतुन इन्क़लबा अला वजहिहि। लेकिन अगर कहीं इस्लाम लाने के बाद, दीन लाने के बाद, इबादतें करने के बाद बजाय नेमत मिलने के ज़हमत का शिकार हो गया, क्योंकि दारे जजा तो दुनिया नहीं ना है, जजा तो वहां मिलनी है, यहां नहीं मिलनी है। खुदा बंदे आलम इंसान का यहां इम्तिहान लेता है, दे के इम्तिहान लेता है, छीन के इम्तिहान लेता है, दे के इम्तिहान लेता है, छीन के इम्तिहान लेता है। अम्मल इंसान यदा मब्तलाहु रब्बहु फअकरमहु वनअमा, अल्लाह दुनिया में अल्लाह बंदों का इम्तिहान लेता है। दो इम्तिहान के दो पर्चे हैं, एक पर्चा नहीं है। नेमतों में गर्क करके इम्तिहान लेता है, नेमतों को छीन के इम्तिहान लेता है। अम्मल इंसान यदा मब्तलाहु रब्बहु फअकरमहु वनअमा फयकूल रब्बी अकरमन। अल्लाह जब इम्तिहान लेता है, दौलत दे दिया, अभी कॉलेज में पढ़ ही रहा था कि कैंपस ही में जॉब आ गई। ये जो है बेकारी के दौर में अगर तालीम खत्म करने से पहले ही जॉब किसी को मिल जाए तो बड़ा खुशकिस्मत है ना, जॉब मिल गई। जॉब भी कौन सी जॉब, बड़ी अच्छी जॉब, पैकेज मिला $5,00,000 सालाना का पैकेज मिल गया। फयकूल रब्बी अकरमन, खुश हो गया, हाँ मेरे परवरदगार ने मुझे ये जो है नवाज दिया, इस साल का तबर्रुक हमारी तरफ से, हाजरी हमारी तरफ से, नजर हमारी तरफ से, फना हमारी तरफ से। वअम्मा इज़ा मब्तलाहु फ़क़दरा अलैहि रिज़्क़ा। लेकिन जब इम्तिहान का ये जो है दूसरा पर्चा आया, इम्तिहान का जब दूसरा पर्चा आया, फ़क़दरा अलैहि रिज़्क़ा, उसकी रोजी को तंग कर दिया। हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान में ये जो है सरकारी नौकरियां जब होती थी, सरकारी नौकरियां अभी भी हैं, मिलती मुश्किल से हैं, लेकिन एक दफा मिल गई तो छिनती नहीं है, मुअत्तल हो जाते हैं, लेकिन 2-4-10 साल के बाद मुकदमा जीत जाते के, हुकूमत हमेशा हार जाती है मुकदमा। मिलती थी मुश्किल से मगर जाती नहीं थी। आज की नौकरियों का आलम यह है, मिलती बड़ी आसानी से, जितनी आसानी से मिलती उससे ज्यादा आसानी से चली जाती है। जॉब मिल गई, नजर होने लगा, फातिहा हो रहा है, ये जो है मिठाइयां हो रही हैं, मजलिस हो रही है, अल्लाह ने नमाज दिया, अगले हफ्ते नौकरी छिन गई। अब ये जो है बिलबिला उठा, फयकूल रब्बी अहानन, मेरे अल्लाह ने मुझे जलील कर दिया है। जलील नहीं किया, तुम्हारा इम्तिहान ले रहा है, ये तुम्हारा इम्तिहान ले रहा है। इम्तिहान के मौके पर खुशी नहीं होती है। बच्चा जो इम्तिहान देने जा रहा है, उसका पेपर जो आया है बेहतरीन प्रिंटिंग हार्ड पेपर पर आए हैं लिखे हुए ये जो है सवालात, या मामूली का ही कागज पर सवाल आया है, उसे इसकी परवाह नहीं होती है। खुशी तब होती है जब इम्तिहान में पास हो जाए, दौलत मिल जाए तो खुश होने की जरूरत नहीं है, छिन जाए तो खफा होने की जरूरत नहीं है। दौलत मिल जाए तो खदीजा का किरदार पेश करो, छिन जाए तो अबू ज़र की सीरत पेश करो। सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अगर मिल जाने पर खदीजा का किरदार पेश किया पास, छिन जाने पर अबू ज़र का किरदार पेश किया तो पास।
अब खुशी मनाओ। तो इंसान दौलत में भी खुश हो सकता है और गुर्बत में भी खुश हो सकता है। शब आशूर एक जुमला है सरकार सैयद शहदा इमाम हुसैन अलैहि सलातो वस्सलाम का, इमाम अपने असहाब को जमा करके खुतबा दिया है शब आशूर। जुमला इब्तदा यहां से होती है, नहमदुल्लाह व नुस्नि अलैह फिस्सर्रा व ज़र्रा, हम अल्लाह की हम्द करते हैं, उसकी सना करते हैं अच्छे हालात में भी और ये जो है बुरे हालात में भी, दोनों हालात में। फिलहाल इसकी जो है वो तफसील नहीं अर्ज करूंगा बाद में। तो ये एक इम्तिहान है। कुछ लोग वो हैं, वमिन अन्नास मन यअबुदुल्लाह अला हर्फ, ए पैगंबर जो आपके हमराह हैं इनमें से कुछ ऐसे ये जो है मुसलमान हैं जो इस्लाम कंडीशनल इन्होंने कबूल किया है, अल्लाह की इबादत कंडीशनल करते हैं, अगर इनको जो है फायदा पहुंच गया नफा मिल गया तो ये मुतमईन कि बड़ा अच्छा दीन है, और अगर कहीं ये जो है मुसीबतों में घिर गए, नुकसान हो गया, परेशानियों में फंस गए, मुब्तलाए इम्तिहान हो गए, वही असाबत हो फितनतों इनकलबा अला वजह, उल्टे पैर वापस चले जाते। यह था तीसरा गुरु। चौथा गुरु जिनके बारे में ये जो है मौलाए कायनात के खुतबे में भी मिलता है, इस्लाम लाए समझे बगैर। भीड़ थी, एक लहर चली, होता है ना हमारे यहां जमहूरियत में इलेक्शन में लहर चल गई, फना की लहर चली, उन्हें वोट दे दिया, क्यों दिया पता ही नहीं, जानते ही नहीं, चले जा रहे, भेड़ चाल है, भेड़ चाल जानते हैं ना, अगली बार ने जो किया हम भी वही करेंगे, भेड़ों का जो है रिवर जा रहा है। एक ये जो है रस्सी बांध दी गई आगे, तो आगे वाली भेड़ कूदी, क्यों कूदी, एक रास्ता रुक गया है ना, रस्सी बंधी है, उसके बाद रस्सी खोल दी गई, रस्सी तो खुल गई भाई, जितनी पीछे है सब कूद रही है, क्यों कूद रही है, वो आगे वाली कूदी थी, आगे वाली क्यों कूदी उन्हें से मतलब नहीं है। मौला फरमाते हैं कुछ चौथा करो उन लोगों का था, वो अफराद हैं जिन्होंने दीन को समझा नहीं, हमा जुन रा मच्छरों का झुंड है, यमीनू नमा कुल री, जिधर की हवा चल गई उधर चले गए, अतबाओ कुल नायक, जिसने का आवाज लगाई उसके पीछे भाग गए, हक आवाज है बातिल आवाज है, रईस कबीला सरदार कबीला हो गया मुसलमान, पूरा कबीला मुसलमान, सरदार कबीला जो है मुर्तद हो गया, पूरा कबीला मुर्तद हो गया। यह हमें जो रहा मच्छरों का झुंड है, समझा ही नहीं इन्होंने। आप कूफे में देखेंगे हानी इब्ने उरवा कबीले ये जो है मुतहज के सरदार हैं, 6,000 अफराद हैं, हानी सरदार, हानी जो है मुस्लिम के तरफदार, कबीला मुस्लिम के तरफदार, हानी की शहादत के बाद गिरफ्तारी के बाद दूसरा ऐसा आ गया सरदार जिसे इब्ने ज़ियाद ने खरीद लिया था, सारे के सारे उसके साथ चले गए, मुस्लिम अकेले रह गए थे कूफे में। तजिया अगर करें इसको देखेंगे ना, वजह यही है, हम एक मच्छरों का झुंड है, यमीलू नमा कुल री, जिधर की हवा चल गई। तो 4 किस्म के मुसलमान थे असरे पैगंबर में, थोड़ी सी तादाद उन लोगों की थी जो जानसार थे, अपनी जिंदगी को कुर्बान करने को तैयार थे मगर दीन खुदा से दस्तबरदार होने को तैयार नहीं होते थे। एक थोड़ी सी तादाद उन लोगों की थी जो वाकई इस्लाम लाए नहीं थे, ज़बान पे ला इलाहा इल्लल्लाह था मगर बुतो मगर दिल में जो है लातो उज़्ज़ा व मनात की मोहब्बत छुपी हुई थी, मसलहतन ये हमराह हो गए थे। और बड़ी तादाद तीसरे और चौथे ग्रुप की थी, ये जो है बड़ी तादाद में ये थे, झुंड के झुंड जो आते थे ना, यदा जा नसरुल्लाह वल फतह व रायत अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाह अफवाजा, फतेह मक्का के बाद जूक दर जूक, गरोह दर गरोह आ रहे थे इस्लाम में दाखिल हो, ये समझ के नहीं आए थे। अब देखा ना, अब इनका बोलबाला है, चलो इन्हीं के साथ हो लेते हैं। पहला गरोह जानेसारों का गरोह, दूसरा गरोह उन लोगों का था जो इस्लाम को कबूल नहीं करते थे, ईमान को उन्होंने कभी माना नहीं था, कभी कबूल नहीं किया था दिल से, पहले तो पूरी कोशिश की थी इस्लाम को खत्म करने की, मिटा देने की इस्लाम को,
तरह तरह की कोशिशें की इस्लाम को खत्म करने की। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को पेश किया है तो कोशिश ये हुई खत्म करें, मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए, इल्जामात लगाए। तीन इल्जाम लगाया है कुफ्फार कुरैश ने पैगंबर पर, तीन इल्जाम, कुरान में भी उसका तज़किरा मौजूद है। एक इल्जाम बहुत, और तीनों इल्जाम बहुत सोच समझ के लगाया है। एक इल्जाम ये पागल है, मजनून है ना। दूसरा इल्जाम ये शायर हैं। आप कहें शायरी भी कोई इल्जाम है? हाँ इल्जाम है, अभी अर्थ करूंगा शायरी क्या चीज है। पहला इल्जाम ये पागल हैं, दूसरा इल्जाम ये शायर हैं, तीसरा इल्जाम ये जादूगर है, साहिर है। तीन इल्जाम है, जादूगर होने का, शायर होने का, और अलायाज़ बिल्लाह पागल होने का। शायर इल्जाम, शायर किसे कहते हैं? कोई अच्छा शेर कहता है तो कहते हैं क्या ख्याल है, सुभान अल्लाह, यानी शायरी ख्याल है, हकीकत नहीं है। वाह वाह करने के काबिल तो है, पैरवी करने के लायक नहीं है। यही होता है ना। अलबत्त ये जो है मधे अहले बैत, इससे जो है इस्तिस्ना है उसका। इसीलिए हालत ये जो है सौम में रोजे की हालत में शेर पढ़ना मकरूह है, शब में शेर पढ़ना मकरूह। ख्वाब ख्याल की बातें हैं, ख्यालात हैं, लेकिन मधे अहले बैत को इससे अलग कर दिया, क्योंकि मधे अहले बैत में हकीकत बयान की जाती है। मधे अहले बैत वही शेर है जिसमें हकीकत बयान हो, इसलिए उसका इस्तिस्ना कर दिया गया। तो शायरी यानी ख्वाब ख्याल की कोई हकीकत नहीं है। ये कह रहे जन्नत है, जहन्नम है, अल्लाह एक है, 360 नहीं है, ये शायर हैं। कभी भी शायरों की बात को संजीदगी से नहीं लिया जाता। माशरे के तीन ही तबके तो हैं, या बच्चों का तबका है, या खवातीन का तबका है, या संजीदा ये जो है बड़े बूढ़ों का तबका है। इन तीनों तबकों को पैगंबर से दूर करना है। बड़े बूढ़ों को दूर करेंगे शायर कह के, ये शायर है, इनकी बात तवज्जो के काबिल नहीं है। खवातीन को दूर कर देंगे जादूगर कह के। जादू टोना टोटका ये वो चीज है जिसे कोई डरे या ना डरे। खवातीन आज भी, आज तालीम याफ्ता दौर में भी, तालीम याफ्ता दौर में भी तावीज जितना खवातीन मांगती हैं उतने मर्द नहीं मांगते। आज के जमाने में भी ये जो बड़े बड़े इश्तहारात यहां के अखबारात में छपते हैं, फला बाबा, फला आमिल, फला ये, इनके ज्यादातर ये जो है खरीदार खवातीन के तबके में होते हैं। इनके यहां, इन्हें आज जब तरक्की इल्म के बावजूद ही आलम उस जमाने में तारीख और जहालत का दौर है, तारीकी का दौर, खवातीन को दूर करने के लिए सहारा लिए जादूगर हैं, यानी इनके करीब जाना नहीं है, इन्हें दूर रहना है। और बच्चों को दूर करने के लिए इन्हें पागल कह दिया गया किसी भी जगह पर। यहां तो खैर पागल आपको जो है वो गलियों में घूमते हुए शायद नजर ना आए, हम लोगों के नजर आ जाते हैं, आगे आगे पागल, पीछे पीछे बच्चे और हाथ में उनके पत्थर। तीन तबके को पैगंबर से दूर करना, तीन इल्जाम लगाया गया, लेकिन मकरू व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। तुम साजिशें करते हो, अल्लाह भी तदबीरें देखता है, और अल्लाह से बेहतर तदबीर बनाने वाला कोई नहीं है। उन्होंने तीन हरबे इस्तेमाल किए, खुदा ने तीन तोड़ दे दिया, तीन जवाब दिया। कहा जब औरतें इन्हें जादूगर कह के इनसे दूर हटेंगी, खदीजा आगे बढ़ के इनके ईमान की तस्दीक करेंगी, जब बड़े बूढ़े शायर कह के इनसे दूरी अख्तियार करेंगे, अबू तालिब आगे बढ़ करके इनकी हिमायत करेंगे, और जब बच्चे इन्हें पागल कह के पत्थरों से मारना चाहेंगे, अली जैसा बच्चा आगे बढ़ करके इनके ईमान की गवाही देगा। एक सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। जब ये हरबा कामयाब ना हो सका, अब दूसरा हरबा तशद्दुद का हरबा, टॉर्चर का हरबा, जो पैगंबर के हमरा आ गए हैं। कौन? वो वाले, वो मैंने नाफ मयशरी नफ्सहु इब्तिगा मरज़ातिल्लाह वाले। अगरचे ये आयत मौला की शान में नादिल हुई है, लेकिन सिफात जो बयान की गई हैं, सिफात कमी और बेशी के साथ दूसरे अफराद पर भी सादिक हो सकती हैं, कि जिन्होंने जी जान से इस्लाम को कबूल कर लिया है, अल्लाह के खुशनूदी के लिए अपनी जान कुर्बान करने को तैयार हैं, उनको टॉर्चर करना शुरू। तशद्दुद, किस तरह से तशद्दुद किया गया है, पता है किस तरह से इस्लाम यहां तक पहुंचा?
अलबत्त अफसोस ये है कि जिन लोगों ने वहां पर जानेसारियां की थी उन्हें ये जो है मुसलमानों ने फरामोश कर दिया, क्योंकि उनकी औलाद ने अली का साथ दे दिया था। दो हस्तियां हैं, दो ये जो है मियां बीवी। बिलाल का नाम तो सुना है, बहुत सुना है, लेकिन बिलाल से बड़ी कुर्बानियां देने वाले भी हैं। एक का नाम है सुमैया, एक का नाम है यासिर, जनाब अम्मार की के वालिद और वालिदा। अम्मार यासिर इसलिए कहने, अम्मार इब्न यासिर, अम्मार इब्न यासिर, इसलिए अम्मार यासिर जो कहे जाते हैं। जनाब सुमैया खातून है, जिनको हम सिन से नाजुक कहते हैं ना, औरतों को यानी कमजोर, जो कमजोरी का नमूना करार दी जाती है, और सिन्फ नाजुक की शजाअत और सिन्फ नाजुक का ईमान सुनिए। टार्चर किया जा रहा है, तशद्दुद किया है इन पर, इस्लाम को छोड़ दो, ईमान को छोड़ दो, दस्तबरदार हो जाओ दीन से, दीन की अहमियत क्या है, इनसे सुनिए। सुमैया पे टार्चर किया जा रहा है, तशद्दुद हो रहा है, मगर ये दस्तबरदार होने को तैयार नहीं। एक दिन टार्चर की इंतहा हो गई, सुमैया को ला करके जमीन के ऊपर ये जो है लिटा दिया गया। दो रस्सियां लाई गई, एक रस्सी एक पैर में, दूसरी रस्सी दूसरे पैर में बांधी गई। दो ऊंट लाए गए, एक ऊंट का रुख इस तरफ, एक ऊंट का रुख इस तरफ। इस पैर की रस्सी इस ऊंट के पैर में बांधी गई, इस पैर की रस्सी इस ऊंट के पैर में बांधी गई। ऊंट तैयार है, सुमैया दस्तबरदार हो जाओ दीन से, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहना छोड़ दो, वरना तुम्हारे टुकड़े कर दिए जाएंगे। मौत सिर्फ नहीं है कि फांसी दे देंगे, तलवार से सर उड़ा देंगे, गोली मार देंगे, बहुत आसान मौत है, दिल हिला देने वाली मौत, रोंगटे खड़ी कर देने वाली मौत। सुमैया दीन से दस्तबरदार हो जाओ वरना तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देंगे। सुमैया करे नहीं, दीन खुदा को छोड़ने को तैयार नहीं है, हमने खुदा की खुशनुदी के लिए हम सब कुछ कुर्बान करने को तैयार है। टुकड़े टुकड़े अगर हमारा बदन होता है तो टुकड़े टुकड़े भी कर दो, हमें इसकी परवाह नहीं है। आखिर में ऊंट दौड़ा दिया गया, जनाबे सुमैया के टुकड़े टुकड़े हो गए। अम्मार खड़े देख रहे हैं। उसके बाद यासिर की बारी आई, यासिर को ऊंट के पैर में बांध करके ऊंट को जो है वो दौड़ा दिया गया। आप मक्के की सरजमीन जानते हैं ना, कैसी जमीन है, पथरीली जमीन, हर तरफ पत्थर ही पत्थर तो हैं। इन पत्थरों के ऊपर जब ऊंट दौड़े होंगे तो अम्मार पर किए तो उस वक्त जो है यासिर पर क्या गुजरी होगी। रवायतों में है कि गोश के टुकड़े उड़ गए थे, चीथड़े हो गए थे। ये इस्लाम इतनी आसानी से हम तक नहीं पहुंचा है अजीजो, हम जरा सी मुश्किल के ऊपर जो है बिलबिला जाते हैं, जरा सी मुश्किल के ऊपर इस्लाम में तरमीम करने की सोचने लगते हैं कि ये कानून छोड़ दिया जाए, वो कानून जो है तब्दील कर दिया जाए। ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, कहा है ना इकबाल ने, मिटाने की कोशिश की गई। अस्हाब पर जब टार्चर काम न हुआ, पैगंबर को ये जो है मुहासरे में लिया गया, शेबे अबी तालिब में, उससे भी जब न हो सका तो पैगंबर के कत्ल की तैयारी की गई। शेब हिजरत पैगंबर की जान बच गई और ये जो है मदीने पहुंच गए। सारी उसके बाद जंगें ये जो है ला दी गई पैगंबर के ऊपर, कभी बद्र, कभी ओहद, कभी खैबर, कभी खंदक, कभी नहरवान, मुख्तलिफ जंगे पैगंबर ने लड़ी। जब किसी तरह से शमए मुहम्मदी को गुल ना कर सके, अब सिवाय इसके और कुछ ना रह गया कि खुद उसी में शामिल हो जाए। आप देखें जब भी कोई इंकलाबी तहरीक चलती है, इंकलाबी तहरीकों को इस बात का बड़ा खतरा रहता है कि ये जो है घुसपैठिए जो शामिल हो जाते हैं, ये आने के बाद तहरीक का धारा मोड़ देते हैं, इसका रुख ही मोड़ देते हैं, जाना कहां था चले कहीं और जाते हैं। अब उम्मीद यह है कि जब तक पैगंबर की जिंदगी है तब तक, जब तक पैगंबर की जिंदगी है तब तक ये दीन रहेगा, इनके बाद हम इसका धारा ही मोड़ देंगे, हम खुद शामिल हो जाएंगे और शामिल होने के बाद सबसे बड़े मुसलमान हम बन जाएंगे। यह दूसरा ग्रुप, इसका बेहतरीन नमूना है बनी उमैया। लम युमिनु बिल्लाह तरफता ऐन, ये कभी भी इस्लाम लाए ही नहीं थे, ये कभी इस्लाम लाए नहीं। इसलिए ये जो है ज़ियारत आशूरा में लअनल्लाहु बनी उमैया क़ातिबतन, सारे के सारे बनी उमैया के ऊपर, पूरे खानदान के ऊपर जो है वो ज़ियारत आशूरा में जो है लानत भेजी गई, और इन सब का सरगना अबू सुफियान।
सबका सरगना अबू सुफियान। जैसे ही पैगंबर की आंख बंद हुई है, ये दूसरा ग्रुप एक्टिव हो गया तीसरे और चौथे ग्रुप की जो है मदद से, तीसरे और चौथे ग्रुप की जो वो जो कंडीशनल मुसलमान थे। अच्छे हालात में हम दीन के साथ हैं, हालात अगर खराब है तो आपके साथ नहीं है। रहलते पैगंबर के बाद मौलाए कायनात जनाबे मासूमा को लेकर के एक एक महाजिर और अंसार के घर पे गए। क्या तुमने नहीं सुना है पैगंबर से, क्या तुमने गदीर का वाकया नहीं सुना? जवाब यह मिलता था, हां बात तो सब सही है लेकिन अब हालात बदल चुके हैं, हालात बदल चुके हैं, इन हालात में आपका साथ देना मुमकिन नहीं है। पैगंबर की आंख बंद होते ही इन्हराब शुरू हो गया, तब्दीलियां आने लगी, पैगंबर के अहकाम और फरामीन से इन्हराफ किया गया। उधर अबू सुफियान एक्टिव हो गया है और पूरी कोशिश अबू सुफियान की यह है कि किसी तरीके से दाखिली जंग शुरू कर दी जाए, जाहिलियत को फिर से जिंदा कर दिया जाए, इस्लाम का गला घोट दिया जाए। अबू सुफियान आता है अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब के पास, आ हजरत के चचा मौलाए कायनात के चचा के पास आता है। या बनी अब्द मनाफ, ए बनी अब्द मनाफ, क्या खामोश बैठे तमाशा देख रहे हो? बनी अब्द मनाफ इसलिए कहा ताकि खुद भी उसमें शामिल हो जाए ना, क्योंकि बनी उमैया और बनी हाशिम दोनों अब्द मनाफ पर पहुंच करके कॉमन हो जाते हैं ना, तो खुद को भी शामिल करने के लिए उसने। या बनी अब्द मनाफ, क्या खामोश बैठते हो? बनी तैम खिलाफत ले गए, उठो अपना हक लो, हम साथ देने के लिए तैयार हैं, तुम तन्हा नहीं हो, हम साथ देने के, पूरा खानदान है बनी अब्द मनाफ तुम्हारे साथ है। जनाब अब्बास इन्हें लेकर के मौलाए कायनात के पास आए। ये जो है बसीरत का होना बहुत जरूरी है, दुश्मन की चालों को समझना, साजिशों को समझना। अक्सर हम दुश्मन की चाल को जो है वो समझ नहीं पाते हैं, उसकी चाल में खुद फंस जाते हैं। लेकर के आए कि अली खामोश क्यों बैठे हो, अपना हक क्यों नहीं लेते? साथ देने के लिए तैयार है। अबू सुफियान कहता है कि हम मदीने की गलियों को सवारियों से भर देंगे, ये जो है सिपाहियों से भर देंगे, प्यादा सवार जितने सिपाही चाहिए गलियां भर देंगे मदीने, उठो अपना हक लो। कौन सा हक, किस हक की बात कर रहा है अबू सुफियान? किस हक की बात कर रहा है? हक तो है अली का, मगर ये कौन सा कह रहा है? ए बनी अब्द मनाफ, तुम्हारा हक बनी तैम ले गए। इस्लाम ये बनी बनी को ही तो खत्म करने के लिए आया था, वो ये नहीं कह रहा है कि अली तुम जो तुम्हारा ईमान तुम्हारा तकवा तुम्हारा इल्म तुम अल्लाह की तरफ से मुअय्यन किए हो, चूंकि तुम अल्लाह की तरफ से मुअय्यन किए हो लिहाजा हक तुम्हारा, ये नहीं कह रहा है। कह रहा चूंकि तुम्हारा ताल्लुक जो है बनी अब्द मनाफ से, तुम पैगंबर के खानदान वाले हो लिहाजा तुम्हारा हक बनता है। बनी तैम कैसे लेके चले गए? इस्लाम आया ही है बनी बनी को जो है मिटाने के लिए, अबू सुफियान उसी को जिंदा करना चाह रहा है। और अब्बास इब्ने मुत्तलिब शिकार हो गए थे, तो बसीरत अमीरुल मोमिनीन को देखिए, जैसे वो आया अबू सुफियान, मौला ने कहा तू कब से हक का तरफदार हो गया है? हक लो, तुझे हक से क्या वास्ता भाई? यह है बसीरत मोमिन, तुम्हें हक से क्या वास्ता? अबू सुफियान नारा लगा रहा था, इन्नी अराओ लहजाओ जतन लाओ युत्फोहा इल्लद्दम, मैं एक ऐसे तूफान को देख रहा हूं, इस तूफान का मुकाबला सिर्फ खून के जरिए किया जा सकता है। मदीने के गलियों में खून बहाना चाहता है अबू सुफियान, और ऐन मुमकिन है कि दुश्मन का ये जो है फिफ्थ कालम हो, एक बड़ा दुश्मन रोम, क्योंकि पैगंबर के जमाने में ये जो है रोमनों से जंग का आगाज हो चुका था ना, जंग मौता में जनाब जाफर की ये जो है शहादत हो चुकी थी ना, जंग का आगाज हो चुका था, तबूक और मौता दो जंगें लड़ी जा चुकी थी, वहां बॉर्डर के ऊपर जो है रोम की फौज लगी हुई है, यहां अबू सुफियान रोमियों की तरफ से फिफ्थ कॉलम के तौर के ऊपर कोशिश कर रहा है मुसलमानों को अंदर से लड़ा दिया जाए, भिड़ा दिया जाए इनको, नतीजा ये होगा कि मुसलमान कमजोर हो जाएगा और रोम वाले मदीने तक आकर के कब्जा कर लेंगे इसके ऊपर, इस्लाम का खात्मा हो जाएगा। बसीरत अलवी देखिए,
वो दीन को खत्म करना चाह रहा है, बिठाना चाह रहा है। बसीरत अलवी वो कह रहा है खून खून का नारा लगा रहा है। मौला फरमाते हैं अय्युहन्नास शुक्कु अमवाज अलफितन बिसुफुनिन नजात, ए लोगो तूफान तो आ रहा है मगर इस तूफान को खून से हम इसे इसका मुकाबला नहीं करेंगे बल्कि हिदायत की किश्तियों पर बैठ करके इसका मुकाबला करेंगे। अर्रजू अनिल मुनाफिरा वदउ तिजान अल मुफाखरा, ये जो कह रहा बनी फला बनी फला बनी फला को बनी फला पर बरतरी हासिल है, ये तमाम इफ्तिखारात के ताज को उतार फेंको और हिदायत के रास्तों पर आ जाओ। पूरा मिशन चल रहा है इसका, बनी उमैया पूरी तरह एक्टिव है, पूरी तरह बनी उमैया एक्टिव है। किसी सूरत से दीन को ये जो है मिटा दिया जाए, और वो गुरु जो है वह मिनन्ना से मैयश्री वाला, उसकी पूरी कोशिश है कि दीन को मिटने न दिया जाए। यहां तक कि अब तीसरी खिलाफत का दौर आया है। अहले सुन्नत के बड़े आलिम अबुल हदीद मोतजली अपनी किताब शरह नहजुल बलागा में लिखते हैं, पूरी तकरीर वहां नकल की है अबू सुफियान की। जब तीसरी खिलाफत का दौर आया है उस वक्त खिलाफत हाउस में अबू सुफियान ने तकरीर की है, अबू सुफियान ने तकरीर की है। वो तकरीर पढ़ने पर एक जुमला सिर्फ है मैं यहां पेश करूंगा। अबू सुफियान वहां कहता है मां कहता है फवल्लजी यहलफो बिही अबू सुफियान, ये कहते हैं ईमान लाए हैं अल्लाह और आखिरत पर। कुरान कहता है मा हुम बे मोमिनीन, यहां के ऊपर पर्दा उठ रहा है। अबू सुफियान कहता है कसम उसकी जिसकी कसम अबू सुफियान खाता रहता है। किसकी कसम? अल्लाह की कसम, लात की कसम, उज्जा की कसम, मनात की कसम, जिसकी कसम अबू सुफियान खाता रहता है उसकी कसम। मा मिन हिसाबिन वला किताब वला बहसिन वला जन्नतिन वला नार, कसम उसकी जिसकी कसम अबू सुफियान खाता है, ना कोई हिसाब है ना कोई किताब है ना कोई कयामत है ना कोई जन्नत है ना कोई जहन्नम है, कुछ नहीं है। सारा मसला हुकूमत का है, सारा मसला इख्तदार का है। बड़ी मुश्किलों से हुकूमत हम तक पहुंची है। तलक्कफूहा तलक्कफल कुरा, जिस तरह से गेंद को मजबूती से कैच किया जाता है ना, वैसे ही खिलाफत को मजबूती से पकड़ लो। यह सिलसिला चल रहा है, होते होते माविया के दौर आता है। मौलाए कायनात की शहादत हो गई, इमाम हसन की शहादत हो गई। इमाम हसन की शहादत के बाद एक माविया का बड़ा गहरा दोस्त आता है माविया के पास, और आने के बाद कहता है कि भाई तुम जो कुछ चाहते थे तुम्हें मिल गया, हुकूमत मिल गई, पूरे आलम इस्लाम पर तुम्हारी हुकूमत कायम हो गई। इमाम हसन की शहादत के बाद पूरा तुम्हारा इख्तदार मजबूत हो गया, अब तो अली और आले अली पर जुल्म करना बंद कर दो। अब ये अली पर जो ये जो है मिंबरों से लान किया जाता है ये सिलसिला अब तो बंद कर दो। माविया कहता है तुम नहीं समझे, हमारा मकसद सिर्फ हुकूमत पे कब्जा करना नहीं है, हमें उस वक्त तक चैन नहीं आएगा जब तक मस्जिदों से अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह की आवाज बुलंद होती रहेगी, हमें उस वक्त चैन आएगा जब ये नाम मस्जिदों से मिट जाएगा, कोई मोहम्मद का नाम लेवा न बचेगा, उस वक्त हमें चैन आएगा। यह सिलसिला माविया के जमाने से चलता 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 यजीद के जमाने तक पहुंचा, और अब वो दौर है कि जहां मुकम्मल तौर से अभी तक तो इस्लाम की नकाब चेहरे पर डाली गई है, अब तो वो जमाना आ गया है कि अब नकाब डालने की जरूरत भी महसूस नहीं हो रही है। यजीद खुल्लम खुल्ला कह रहा है लअबद बनु हाशिम बिल मुल्क फला जा खबर वला वही नजल, जिस बात को अबू सुफियान ने छुप के कहा था अब यजीद खुल्लम खुल्ला कहने लगा है, यानी इस्लाम के ताबूत में आखिरी कील ठोकने की तैयारी हो चुकी है। ऐसे मौके पर हुसैन इब्ने अली कहते हैं इनकान दीन मुहम्मद लम यस्तकिम इल्ला बिकत्ली फया सुयूफ खुजीनी, दीन इतने खतरे में पड़ चुका है, दीन नाबूद होने जा रहा है, मैं अपनी जान कुर्बान कर दूंगा मगर दीन को मिटने न दूंगा, दीन को मिटने न दूंगा। हिफाजत दीन का पहला कदम मदीने से बाहर निकले, उसके बाद दूसरा कदम मुस्लिम को कूफा भेजा। हिफाजत दीन का ये दूसरा कदम है, दूसरा स्टेप है।
جناب مسلم کو کوفہ بھیجا ہے. کوفے میں جب مسلم آتے ہیں وہاں بھی مسلم کو یہی چار قسم کے لوگ ملتے ہیں, حبیب جیسے لوگ, یہ جو ہے مسلم ابن اوسجا جیسے لوگ بھی ہیں جو جی جان سے حسین کے عاشق ہیں, جی جان سے دین کے طرفدار ہیں, اور وہ افراد بھی ہیں کہ 18,000 بیعت کر لیتے ہیں. لہر چل رہی تھی نا امام حسین کی, مسلم آتے ہی 18,000 لوگ, اور پہلے مرحلے میں 18,000 کی بیعت ہے. روزانہ بیعت کی تعداد یہ جو ہے بڑھتی جا رہی, بڑھتی جا رہی, بڑھتی جا رہی. آپ کوفے کا شہر اس زمانے کا, اس کی آبادی کو نگاہوں میں رکھیں. جناب مسلم نے خط لکھ دیا تھا مولا کو آنے کے لیے, پورا کوفہ تیار ہے حسین کے استقبال کے لیے. ہر طرف یہی خبر ہے کہ حسین آنے والے ہیں, آنے والے, آنے. ادھر یزید نے ابن زیاد کو بھیجا ہے, ابن زیاد کی ہمت نہیں پڑ رہی ہے کوفے میں داخل ہونے کی, لہذا ابن زیاد نے بھیس بدلا, بنی ہاشم کا لباس پہنا, چہرے پہ نقاب ڈالی, اب شہر میں داخل ہو رہا ہے. کوفے والے سمجھے شاید حسین آ گئے. 40,000 افراد استقبال کو نکلے ہیں, ایک دو نہیں, 40,000 افراد استقبال کو نکلے ہیں. ہر زبان پہ ہے اللہ اکبر یا ابن الزہرا, اللہ اکبر یا ابن الزہرا کے نعروں کے درمیان ابن زیاد شہر میں داخل ہوتا ہے, نقاب پڑی ہوئی ہے. دارالعمارا پہ جب پہنچ جاتا ہے, دارالعمارا کا دروازہ کھل گیا ہے, اندر پہنچنے کے بعد اب نقاب الٹتا ہے. اب جو لوگوں نے دیکھا تو کیا دیکھتا ہے, کیا دیکھتے ہیں, یہ تو ابن زیاد ہے. دھمکیاں اور تھیلیاں شروع ہو گئیں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ, کنڈیشنل ہیں, اچھے حالات ہیں. امید تھی کہ امام حسین کی حکومت بن جائے گی تو ان کے ساتھ جا رہے ہیں, لیکن اب امیدیں جو ہیں وہاں دھمکیاں ہو رہی کہ شام سے بہت بڑا لشکر چل چکا ہے, تمہیں تباہ کر دے گا. سردار خریدے جا رہے ہیں, ان کو تھیلیاں دی جا رہی ہیں, عوام کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں. تھیلیوں اور دھمکیوں نے اپنا کام کر دیا. جس وقت ابن زیاد آیا ہے, جناب مسلم نے جناب ہانی کی یہ جو ہے گرفتاری کے بعد خروج جو کیا ہے, ابن زیاد کے دارالعمارہ کا محاصرہ کیا, 6,000 مسلح افراد جناب مسلم کے ہمراہ تھے. لیکن دھمکیوں اور تھیلیوں کا سلسلہ جب شروع ہوا ہے, اس کے بعد جناب مسلم شام کو جب نماز کے لیے آتے ہیں تو کل 30 آدمی ہمراہ, کل 30, 6,000 میں سے 30 باقی رہ گئے. نماز پڑھانے کے بعد جب نکلے ہیں دروازے تک, آتے آتے 10 رہ گئے. دروازے سے باہر نکلے ہیں تو مسلم اکیلے ہیں, مسلم تنے تنہا ہے. مسلم عزیز و نفسیات انسان کی ہے, جب انسان اکیلا کسی شہر میں آتا ہے تو راستوں کو جلدی سیکھ جاتا ہے, لیکن جب کچھ لوگ اسے لے کر کے استقبال کر کے جسے شہر میں لایا جاتا ہے, وہ راستوں سے واقف نہیں ہو پاتا ہے. مسلم کو استقبال کر کے شہر میں لایا گیا تھا نا, مسلم کو راستوں کا پتہ نہیں ہے, اس گلی سے اس گلی میں, اس گلی سے اس گلی میں, اس کوچے سے اس کوچے میں اکیلے مسلم بھٹکتے پھر رہے ہیں. بھٹکتے بھٹکتے ایک مومنہ کے گھر کے دروازے پر آ کر کے بیٹھ گئے. مسلم تھک گئے ہیں, مسلم پیاسے ہیں. مسلم اتنے میں دروازہ کھلتا ہے, ایک مومنہ باہر نکلتی ہے, بھائی تم کون ہو, تم یہاں کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ جناب مسلم کہتے ہیں, مومنہ تھوڑا سا پانی مل سکتا ہے؟ مومنہ گئی پانی لے کر کے آئی, مسلم نے پانی پیا, پھر بھی بیٹھے ہوئے ہیں. مومنہ کہتی ہے, بھائی کوفے کے حالات بڑے پورا شوب ہیں, کسی کا اس طریقے سے کسی کے دروازے پر بیٹھا رہنا اچھا نہیں ہے, تو اپنے گھر کیوں نہیں جاتے؟ چاہے مسلم کہتے ہیں, مومنہ وہ کہاں جائے جس کا کوئی گھر ہی نہ ہو, آپ کون ہیں اس کا کوئی گھر نہیں ہے, کون ہیں آپ؟ جب سوال کرتی ہے کون ہے تو جناب مسلم جواب دیتے ہیں, انا مسلم سفیر الحسین, میں حسین کا قاصد مسلم ہوں. بس یہ سننا تھا, وہ مومنہ عاشق حسین تھی, یہ ان لوگوں میں سے نہیں تھی کہ جو من یعبد اللہ علی حرف, کنڈیشنل مومن نہیں ہے, پکی مومنہ ہے, عاشق حسین ہے. کہتی ہے, آقا یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آپ میرے در پہ تشریف لائی, آئیے آئیے, یہ گھر آپ ہی کا ہے. جناب مسلم کو مومنہ گھر میں لے کر کے آتی ہے, جناب مسلم کو ایک کمرے میں ٹھہرا دیتی ہے. جناب مسلم گھر کے اندر ہیں, اس کا بیٹا بھی ہے, بیٹا وہ ہے جو ماں کے مسلک کے بالکل خلاف ہے, اسے پیسوں کی پرواہ ہے, اسے دولت کی تمنا ہے. ابن زیاد نے بھاری انعام اعلان کیا ہے, جناب مسلم کی تلاش میں بھٹک رہا تھا. رات کافی یہ جو ہے گزر جانے کے بعد گھر واپس جب آتا ہے,
मोमिना ने कहा तू कहां था अभी तक, कहा मैं मुस्लिम की तलाश में था। मोमिना समझाती है अपने खून को बेगुनाहों, अपने हाथ को बेगुनाहों के खून से आलूदा मत कर, लेकिन उस पर तो शैतान सवार हो चुका था। मोमिना ने बेटे को जनाब मुस्लिम के क्याम से मुत्तला करना मुनासिब नहीं समझा, लेकिन बार बार जनाब मुस्लिम के पास, वो मोमिना जिसका नाम तौआ था, जनाब मुस्लिम के कमरे में जाती थी कि आका की किसी चीज की जरूरत तो नहीं है, पानी की जरूरत, किसी चीज की हाजत तो नहीं है। बेटे ने देखा कि माँ बार बार एक हुजरे में जा रही है, बेटे को शक हो गया। माँ के हट जाने के बाद चुपके से उठ करके क्या देखता है, जनाब मुस्लिम उस कमरे में मौजूद है। जाकर के अपने ज़ियाद को खबर कर देता है, इधर जनाब मुस्लिम मशरूफ इबादत है, थोड़ी देर के लिए आंख लग गई है, ख्वाब में मौलाए कायनात को देखते हैं। मौला कहते हैं या मुस्लिम अल अजल अल वहा अल अजल अल वहा। जनाब मुस्लिम को यकीन हो जाता है आज ये हमारी आखिरी शब है, मुस्लिम दोबारा इबादत में मसरूफ हो जाते हैं। अभी जनाब मुस्लिम मसरूफ इबादत ही थे कि बाहर गलियों से घोड़े के हिरहिनाने की आवाज आने लगी। मुस्लिम समझ गए कि अपने ज़ियाद के सिपाही यहां तक पहुंच गए हैं, तलवार उठाई, घर से बाहर निकलना चाहते हैं, तो वह आगे बढ़ी, मौला बाहर बाहर गलियां जो है सिपाहियों से भरी हुई हैं, आपके लिए खतरा है, आप इसी घर में रहिए। जनाब मुस्लिम कहते नहीं तो मैं नहीं चाहता मेरी वजह से तेरे घर की बेहुरमती हो, तेरे घर में अश्किया दर्राना घुसाए। हाय मुस्लिम तुम्हें एक मोमिना के घर का इतना ख्याल, अरे जिस वक्त अश्किया खैमे में घुसे हैं, कोई जैनब के सर से चादर छीन रहा था, कोई सकीना को तमाचे लगा रहा था, उस वक्त तुम पर क्या गुजरी होगी। अजरकुम अल्लाह, जनाबे मुस्लिम घर से बाहर निकले हैं, एक भारी फौज का मुकाबला है मुस्लिम को। जनाबे मुस्लिम ने पूरी शुजात के साथ ऐसा मुकाबला किया कि सरदार को मजीद फौज मंगवाना पड़ी, लेकिन कोई फौज भी मुस्लिम का मुकाबला करने की ताप नहीं रखती है। यहां तक कि धोखा देकर के जनाब मुस्लिम को गिरफ्तार किया गया, गिरफ्तार मुस्लिम को दारुल इमारा में लाया गया। दरवाजे दारुल इमारा पे मुस्लिम बैठे हैं, जनाब मुस्लिम को प्यास लगती है, पानी मांगा, एक कुजे में पानी पेश किया गया। जनाब मुस्लिम ने जैसे ही पानी पीना चाहा, दांतों का खून पानी को आलूदा कर गया। शरीयत के पाबंद है मुस्लिम, पानी को फेंक दिया, फिर पानी दिया गया, दोबारा यही मंजर पेश आया। मुस्लिम ने कहा लगता है अब मेरे मुकद्दर में पानी नहीं है। अरे मुस्लिम हो भी कैसे सकता था, तुम तो आका के सच्चे गुलाम हो ना, आका दुनिया से प्यासा जाए और तुम पानी पीकर के दुनिया से रुखसत हो जाओ। नहीं नहीं, मुस्लिम दुनिया से गुजरे तो मुस्लिम भी अपने आका की तरह से प्यासे गए। जब दरबार इब्ने ज़ियाद में लाया गया है मुस्लिम को, इब्ने ज़ियाद का सामना जब होता है, इब्ने ज़ियाद ने कहा किसी ने कहा कि तुमने अमीर को सलाम नहीं किया, मुस्लिम जवाब देते हैं माली सिवल हुसैन अमीरू, अरे हुसैन के सिवा मेरा कोई अमीर नहीं है। इब्ने ज़ियाद कहता सलाम करो या न करो, तुम्हारा अंजाम तो वही होना है। उसके बाद जनाब मुस्लिम की आंखों से आंसू जारी हो गए हैं, मुस्लिम रो रहे हैं। किसी ने कहा मुस्लिम तुम इतने अजीम काम के लिए निकले हो और मौत से इस तरह से डर के रो रहे हो। मुस्लिम ने कहा मैं अपने लिए नहीं रो रहा हूं, मुझे अपनी परवाह नहीं है, मैं तो अपने आका हुसैन की खातिर रो रहा हूं। अरे मैंने आका हुसैन को खत लिख दिया है यहां आने के लिए, मुझे अपने अंजाम की परवाह नहीं है। ए अजीजो, हुक्म दिया जाता है मुस्लिम को दारुल इमारा पे ले जाकर के सर कलम कर दिया जाए। जल्लाद लेकर के मुस्लिम को दारुल इमारा की छत पे आया, पहले मुस्लिम का सर कलम किया, सर कलम करने के बाद मुस्लिम के जनाजे को छत से नीचे फेंक दिया गया। अरे पैरों में रस्सियां बांध, अगर हुसैन का जनाजा बेगुस्लो कफन पड़ा रहा, हुसैन के ये सच्चे आशिक को भी गुस्लो कफन न मिला बल्कि पैर में रस्सियां बांध के कूफे के गलियों में फिराया जा रहा है। उधर जनाब इमाम हुसैन मक्का छोड़ के कूफे की तरफ रवाना हो चुके हैं, रास्ते में चलते जा रहे हैं,
एक मंजिल पर हुसैन ठहरे हैं। कूफे की तरफ से आता हुआ कोई सवार नजर आया, उसे रोक करके बुलाया गया। कूफे की क्या खबर है? वो शख्स कहता है, कूफे का आलम ये है, जब मैं कूफे से चला हूँ, मुस्लिम की लाश कूफे की गलियों में घुमाई जा रही थी। अजरकुम अल्लाह पर आखिरी जुमला और मजलिस तमाम। ए अजीजों, अब मुस्लिम की खबर हुसैन को मिल चुकी है। हुसैन खैमे में आए, खैमे में जाने के बाद यतीम मुस्लिम को तलब किया, यतीमा को लेके अपने दानों पे बिठाया, उसके सर पे हाथ फेरना शुरू किया। अरे बनी हाशिम की बच्ची है, कहती चचा रे मेरे बाबा की खैर तो है, आप तो इस तरह से मेरे सर पे हाथ फिरा रहे हैं जैसे यतीमों के सर पे हाथ फेरा जाता है। हाँ बेटा, तुम्हारा बाबा कूफे में मारा गया। ए यतीम है मुस्लिम, बड़ी खुशकिस्मत हो, तुम्हारे सर से बाप का साया उठा। खबर इस आलम में मिली कि हुसैन जैसा शफीक मामू तुम्हारे सर पे हाथ शफकत का हाथ फेर रहा है। हाय मजलूमियत सकीना, सकीना को जब बाबा की शहादत की खबर मिली, शिमर के तमाचों ने बताया, अशकिया के तादियानों ने बताया, तुम्हारा बाबा रुखसत हो चुका। अला लअनतुल्लाह अला कौमि ज़ालिमीन व सयअलमु अल्लज़ीना ज़लमु अय्यमुन क़लबिन यनक़लिबून। बारेला वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, हमारी इस मुख्तसर सी इबादत को कबूल फरमा। बारेला सदक़े में अहले बैत अतहार के हमें तौफीक इनायत फरमा कि हमारा शुमार मोमिनों के उस पहले ग्रुप में हो जो अपना सब कुछ कुर्बान करने को तैयार हैं मगर दीन खुदा से दस्तबरदार होने को तैयार नहीं हैं। बार इलाहा तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का, जो बीमार हैं उन सबको शफाए कामिला इनायत फरमा, जो मकरूज हैं उनके कर्जों को अदा फरमा, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जो बे औलाद हैं उन्हें नेक और सालेह औलाद इनायत फरमा। बार इलाहा वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। जब हजरत का ज़ुहूर हो तो हमारे आमाल ऐसे हों कि हम उनके असहाब व अंसार में शुमार हो सकें। अल्लाहुम्मा अज्जिल फी फरज मौलाना साहिब ज़मान व जअलना मिन अवानिही व अंसारिही। मातम हुसैन।